जय जोहार जय आदिवासी दोस्तों तुम काजे एक बात कहो मैं वारू लागे त्यार काई तुम देखजो ना वीडियो काजे नहीं वारू लागे ते नहीं देखजो ती भाई तुम भी चैनल बनाई रिया मैं भी बनाई रही कवाए ते मैं आपनो एक दूसरा सपोर्ट करसु ने तो त्यारो फायदा होसे कवाए ने आपनो एक दूसरा जलन करसु ते काय मतलब आवसे हेरे मा ते मैं तुम में से जत्रा सपोर्ट करसु तत्र मैं भी तुम काय सपोर्ट करिस कवाए मैं तुम सब्सक्राइब कर रहा है हमारे चैनल का तो त्यार का मैं भी कर सकती हूँ तुम्हारे चैनल का तुम्हारे से कमेंट करें तुम डाल देजो कमेंट कर देजो तो त्यार मैं भी तुम्हारे चैनल का सब्सक्राइब कर लीस न तुम्हारे चैनल मारे से तो गुना होने नहीं थे मैं भी क्या कर लेना सब्सक्राइब तुम्हारे चैनल का हैरान करता ये वीडियो बना डालने बाजरी दोस्तों तुम जतरा भी मारे चैनल का सब्सक्राइब कर रहा है ततरा कहीं मारे से कमेंट कर देजो तो त्यार मैं भी तुम्हारे चैनल का सब्सक्राइब कर लीस दोस्तों અને પાછો वीडियो बनाने तुमको देखाड़ीस कि जो मैं कि जान रहा तुम वीडियो बनाने डालने वाली दोस्तों कि कहा तुम मैं से सपोर्ट कर जाती मैं भी तुम्हें सपोर्ट देने मारा भी फर्ज है गवाए दोस्तों इनते तुम का कहने बार में इन्हें सब्सक्राइब कर रही ये में से कहीं नहीं सब हमें पढ़ाने बाजरी यो ब्लॉग वीडियो तुम्हारे वाटू तो सब भाई का जे ने तो पुगाड़ी कि चैनल का सब्सक्राइब कर सो अपने एक दूसरा जलन नहीं करना दोस्तों एक दाड़ स्लोबन आवे ही तो आपण हिंता हमें तो आपण नौला नौला थी कह यूट्यूबर तो कोई दाड़े तुम भी बन सकता है मैं भी बन सकते तो आप एक दूसरा सपोर्ट करना दोस्तों तो અત્યારે આપણે ये काम ऐसे कहे नहीं है दोस्तों हैरान करता ये वीडियो बनाए डाल रही मैं तुमका जो वारू लागे तो त्यार कहीं देख जो भाई नहीं वारू लागे तो मैं भी कहीं कही देना तुमका जाफा तो मैं खेतों में कमाई कसी कह रही है मकई देख लो कतरी मजेदार आई रही मकई यार हो रहे पानी भी एकदम मस्त आई रही कमाई भी आ रही वीडियो में बनाने डाल दम यार दोस्तों का ये देख रहा दम कर डाल दी ती भाई मोटलू पानी आई ती खेत धुई नाख्यू यार आमरो देखो तुम वीडियो में तुम देख से करें बनाने डालने बाजरी में ये वीडियो वारो लागे तो त्यार कहे तुम दोस्तों में शेयर कर जी यार गरीब आदमी कतरो नुकसान हो पावा मावा तोड़ी ने कई धुक्कर धानी हुए नहीं दोस्तों ये देखो अगो पावो देखाड़ो है तुम काजे ये तोड़ नाख्यू देख ले भाई शो कतरो नुकसान है यार ये देखो यो दुई पावा था दुई पावा तोड़े ने अगला खेत में जाती है यार दोस्तों आखो धो देखो यो धो कतरा मन धोई जाती रही यार दोस्तों अगला खेत में कतरा नुकसान है जो दोस्तों देखो यार ते राम राम भाई यहाँ तो वीडियो बंद कर जे है ने।